I'll be dead. वो क्रक्स एक ऐसा ब्लैक मैजिक जिसमें हम अपनी आत्मा का एक पार्ट छुपा देते हैं जिससे हम अमर हो जाते हैं। और ये मिस्ट्री जानने में हम किड्स को 10 से 12 साल लग गए थे और प्रेजेंट टाइम में स्त्री का यूनिवर्स चलना भी शुरू हो गया है और हर एक कैरेक्टर की अपनी अपनी स्टोरी बिल्ड हो रही है। लेकिन जना उर्फ अभिषेक बैनर्जी तो एक अलग ही गेम खेल गए हैं। मूवी में तो उन्होंने एक इम्पोर्टेंट कैरेक्टर प्ले ही किया है, लेकिन आज से 5 साल पहले एक बहुत ही खतरनाक वेब सीरीज कर चुके हैं जिसमें उनका कैरेक्टर वोल्डेमॉर्ट से इंस्पायर होता है और अपने आप को अमर करने का रास्ता बना चुके हैं, क्योंकि मरने से पहले उन्होंने अपनी आत्मा को एक गुड़िया और एक टाइपराइटर में फंसा दिया था और वेब सीरीज का नाम भी है टाइपराइटर। और जब वेब सीरीज देखोगे तो पता चल जाएगा कि वेब सीरीज 2 टाइम जोन में चलती है। एक टाइम जोन जिसमें जना उर्फ अभिषेक बैनर्जी उर्फ फकीर की पास्ट लाइफ दिखाई जाती है जिसमें वो मर चुका है, और एक प्रेजेंट टाइम की स्टोरी जिसमें वो जिंदा है। लेकिन हैरी पॉटर की स्टोरी किसी और ने लिखी थी, लेकिन वेब सीरीज में फकीर अपनी स्टोरी खुद लिखता है, द घोस्ट ऑफ सुल्तानपुर, और हर एक बच्चे से लेके बड़े तक की जबान पर पहुंचा देता है, वही जिसका नाम नहीं लेते, फकीर। लेकिन स्टोरी में ट्विस्ट तब आता है जब सैम और उसके 3 दोस्त जो कि चारों बच्चे हैं स्टोरी के तह तक पहुंचने की कोशिश करते हैं। और सैम का मोटिव होता है कि वो किसी घोस्ट को ढूंढकर अपनी माँ को ढूंढ सके। इसके लिए वो द घोस्ट ऑफ सुल्तानपुर बुक पूरी पढ़ती है। तब उसे पता चलता है कि फकीर उर्फ अभिषेक बैनर्जी की माँ विच थी जो कि दुनिया का भला करना चाहती थी, लेकिन दुनिया उन्हें जलाकर मार देती है। इसलिए उसकी मां ने मरने से पहले अपनी सारी शक्ति फकीर को दे दी थी और कहा था कि कभी भी भले मत बनना, और यहीं से अमर होने के सारे कर्मकांड शुरू हो जाते हैं। फकीर जो लोगों की आंखों में देखकर उसकी आत्मा चुरा सकता था और उन्हें अपना गुलाम बना लेता था, और उसकी शक्ति उसके आंखों में ही थी। और ये बात इत्तेफाक से पुलिस को पता चल जाती है, तो पुलिस उसकी आंखों पर कपड़ा बांधकर उसे गिरफ्तार कर लेती। लेकिन मरने से पहले वो अपने वापस आने का पूरा षड्यंत्र रच देता है। वो अपनी आत्मा एक लकड़ी की गुड़िया और टाइपराइटर में फंसा देता है। मतलब कि जब तक टाइपराइटर सही है तब तक वो अमर है। तो टाइपराइटर हुआ ना हो क्रक्स, और वेब सीरीज के एंड में टाइपराइटर को जलाकर ख़त्म भी कर दिया जाता है। लेकिन फ़कीर का एक बेटा भी था, उसने अपने खून से टाइपराइटर को सही कर दिया था। मतलब कि अभी भी फ़कीर जिंदा था वेब सीरीज़ में। तो जिन लोगों ने देख ली होगी उन्हें पता चल गया होगा कि फ़कीर कैसे लौटने वाला है। तो अगर पता चल गया तो कमेंट सेक्शन में बताओ कि कैसे लौटेगा। और जिन लोगों ने नहीं देखा वो जाकर अभी नेटफ्लिक्स पर देखो, क्योंकि हॉरर और सस्पेंस के इर्द गिर्द घूमती स्टोरी को देखकर मज़ा तो पूरा आने वाला है। और हाँ, जाने से पहले चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, क्योंकि बहुत दिन बाद वीडियो बना रहा हूँ क्योंकि घर में एक प्रॉब्लम आ गई थी, तो आपका सपोर्ट चाहिए। फिलहाल तब तक के लिए बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।